कहाँ कहूँ अरे दिल भी लगा लेंगे الحمد لله الذي كان موجودا قبل حدوث الاشياء ويبقى بعد فناء الاشياء تفرد بالاوليه والقدم وسمى كل شيء هالك الا وجهه كل نفس ذائقه الموت وقال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام سبحان من لا اخفى الا اختلاف النيات ولا يعزب عنهما سلبات في القلبات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى أشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينازع في ملكه ولا يزاد في حكمه يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء ويرحم من يشاء بما يشاء كيف يشاء تعذيب مسلم عدل وعفو تفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وعلى هداة المهديين من ركب على سفينة نجا واهتدى ومن تخلف عنها ضل فغرق وهوى أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى فإنه أبل متين وأورث نسكا ومبادرتكم الموت قبل هلوله وإعداد الأمل الصالح قبل نزله فإنه وارد النار واقع نازل تفر منه وكنتم في بروج مشيدة اللہ اللہ عباد اللہ فإن کل حین فی الدنیا لا فناء وکل مدۃ فیها لا انتہی واجبا کیف حاج الغافلۃ انما نحن کارک بوقوف من ابناء السبیل سید رب علیہم تبل الرحیل فیرتیلون اما خلیل واسفا الى متا تلک الرغدۃ نحن فی دار البلائم بالغدر معروفۃ لا یدوم ما علا علا یسلم نزال ولا یشفی مذموم ولا امان فی مادوم كيف لا تعتبرون وإخوانكم قد سلكوا في بطون البرزخ سبيلهم وفقدت الساعة وهم يتخبارهم أمدا تميلا جيلان لا يتناسون وإبهم لا يتزاورون وغربتا من بيت وحدتنا ومنزل وحشتنا ومحفتة وغربتنا ومفرد غربتنا ومصيبتا مصر الطلبة وابد السفر وقل الزاد ونفسا إذا أسلمنا لهم وللملائكة الغلاظ الشداد واهدنا اذا انقطع ذكرنا عن خواطر الاحباء والاقرباء وقلت الديدان ما سنوت سرمت الاعزاء فليبكوا الباكون قبل ان لا ينفع البكاء ولا يستغفرن عن الخطيئات التي تهول بين الامهات والاباء اما بعد فقد يا ايها الناس اوصيكم بتقوى الله وبنفسي حاضرین گرامی قدر سرکار ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں میری امت میں سب سے پہلے جہنم میں دو طرح کے لوگ جائیں گے اصحاب نے عرض کی وہ کون ہیں آپ نے فرمایا حوس اور منہ اور جنت میں داخل ہونے والے کا سب سے اہم عنصر تقوی اور نیک اخلاق عزیزان گرامی جہنمی وہ ہوگا کہ جو حوث ایک صلوات بھیجے محمد والا جو حوث اور زبان کے ذریعے سے جہنم جائے گا اور جنتی وہ ہوگا جو متقی ہوگا اور نیک اخلاق ہوگا عزیزان گرامی یہ کافی توجہ کرنے کی بات ہے کہ ہم اس کے اوپر غور و فکر نہیں کرتے ہیں یعنی جہنمیوں کا گروہ ایک عام گروہ ہے کہ جس نے گناہ کو گناہ نہیں سمجھا ہے یعنی حوث اور زبان کے ذریعے سے اب آپ اپنے معاشرے میں دیکھیے کہ کیا حالات ہیں ٹیکا ٹپڑی ایسی کرتے ہیں کہ اب تو بڑے بڑے علماء کرام کے اوپر ٹیکا ٹپڑی کرتے ہیں سمجھتے ہیں کہ ہم ہی سب سے زیادہ ہوشیار ہیں اب آپ سوچ جرم صغیر و جرم ہو کبیر سب سے چھوٹی مخلوق ہے اور سب سے بڑے بڑے گناہ کرتی ہے زبانی کے ذریعے سے
झूठ सच बनाया जाता है, सच झूठ बनाया जाता है। जबानी के जरिए से गीबत की जाती है, जबानी के जरिए से तोहमत लगाई जाती है, जबानी के जरिए से चुगलखोरी की जाती है, जबानी के जरिए से फितना फैलाया जाता है। आप गौर करिएगा तो ये जबान के जरिए से इंसान जहन्नम में जाएगा, और अपनी नफसानी ख्वाहिशात की वजह से। एक गौर और फिक्र का मरहला है कि हम अपनी जबान से क्या कर रहे हैं। हक की हिमायत की जगह नफाक और फितना और फसाद की हम हिमायत करते हैं, कुरान की हिमायत की जगह हम शर की हिमायत करते हैं। ये आप फिक्र करें कि जबान से जिक्र इलाही होना चाहिए, जिक्र इलाही के अपोजिट हम क्या करते हैं। इस जबान के जरिए तिलावत कुरान मजीद होना चाहिए, उसके अपोजिट में हम इस चीज को समझने की कोशिश करिए कि इन्हीं आम गुनाहों पे अल्लाह जहन्नम में भेजेगा। ये जिसको आप आम समझते हैं यही सबसे खास बुराई और गुनाह है, और जब तक आप इस चीज के ऊपर तवज्जो नहीं करेंगे कुछ नहीं होने वाला है। तो ये दो चीजें हैं कि इंसान नफसानी ख्वाहिशात और जबान, जब नफसानी ख्वाहिशात होती है तभी वो जबान के जरिए से हक से बातिल और बातिल से हक करता रहता है। अभी हम निकलिए तो हर आदमी कहेगा कि हम इस्लाम बचाने के लिए निकले हैं, वो इस्लाम बचाने के लिए नहीं निकला, अपने आप को बचाने के लिए निकला हुआ है। कलमत हक युराद बिहल बातिल, ये बात आप समझिए और इसके ऊपर गौर और फिक्र और तदब्बुर करिए कि खुदा की तरफ आपको पलट के जाना है, और इंसान कामयाब और कामरान वही होगा जो अहले तकवा होगा। अहले तकवा, ये बात आप समझिए। और खुद आप जो लोग आते हैं नमाज पढ़ते हैं, खुद सोचें कि उनको एक फितने वाला आदमी बरगलाता है तो सब चले जाते हैं, ऐसे ही जैसे सिफीन में कुरान बुलंद हुआ हो नाइजे पे। हालात ये हैं, आप खुद नहीं समझना चाहते हैं तो आप सोचिए और गौर फिक्र करिए कि वो गुमराही की तरफ ले जा रहा है, फिर भी सब गुमराही की तरफ जाने में दरेक नहीं करते हैं। तो ये बात साफ और वाजे और रोशन है कि ये छोटी छोटी बातों से इंसान को जहन्नम हो गया। उसमें दो तीन और बातें मैं ऐड कर दूं कि बखील जहन्नमी है, कंजूस जहन्नमी है, और झूठ को सच और सच को झूठ बनाने वाला जहन्नमी है, ये बद अखलाक जहन्नमी है। जहन्नम भरी पड़ी हुई है इन्हीं लोगों से, और जन्नत की तरफ जाने वाला जो गिरोह है वो उनसुर अहले तकवा का है और नेक अखलाक वालों का, अहले तकवा और नेक अखलाक का होना, मुत्तकी होना और क्या है नेक अखलाक हो। नेक अखलाक में सबसे पहली बात है कि इंसान के अंदर सच्चाई और ईमानदारी पाई जाती है, यह सबसे जरूरी काम है। यहाँ झूठ बोलते हैं उसके बाद कहते हैं अरे ऐसे बोल दिया था। तो यह बात आप समझिए
कि नेक अखलाक की पहली बुनियाद क्या है, सच्चाई है और अमानतदारी है, अमीन होना। उसके बाद तमाम बातें आती हैं, हुस्न खुल्क जिसको कहा जाए, हुस्न खुल्क यानी अखलाक का बेहतरीन होना कि इंसान तवाज़ु और इंकसारी के साथ लोगों के साथ पेश आए, घर में और घर के बाहर भी। आज देखिए जो हालात हैं, बदतमीज़ियाँ हैं और गुमराहियाँ हैं, इस सोचिए आप, कोई किसी का एहतराम नहीं करता है, कोई किसी का लिहाज नहीं कर रहा है, बड़े छोटे का कोई लिहाज नहीं है, एक दूसरे का नाम लेते हैं। यह सूरत हाल है बदबख्ती का। और जिस मुआशरे से अखलाक खत्म हो जाता है, अल्लाह उससे बरकत भी उठा लेता है और रहमत अपनी, और जहन्नम अलग से है, डबल रिटर्न मिलता है। एक अल्लाह उस मुआशरे से रहमत और बरकत उठा लेता है जहाँ इस तरह की बातें होती हैं। और दूसरी चीज़ क्या है, जहन्नमी भी हो जाता है वो गिरोह। तो इसके ऊपर सबसे ज़्यादा तवज्जो करने की ज़रूरत है कि अखलाक हमारा बेहतरीन हो। जब तक अखलाक बेहतरीन नहीं होगा, वो जहन्नम में नहीं जा सकता। आजकल लोग सोचते हैं हम ज़्यादा बोलते हैं ज़बान से तो हम ज़्यादा काबिल हो गए हैं, यह बात सूरत हाल है। अच्छा, ढंग से पढ़े लिखे भी नहीं हैं, एमए बीए पीएचडी भी नहीं है। और उनका एकेडमिक रिकॉर्ड उठा के देखोगे तो 50% से कम से पास होंगे, 45 थर्ड डिवीजन। तो इसीलिए थर्ड क्लास की बातें करते हैं। यह मैं साफ हकीकत बताता हूँ कि सूरत हाल ये है। जब सूरत हाल ये है तो मरने के बाद तो आप निपटिएगा, वो अल्लाह जाने। मैं साफ वाजह कहता हूँ, मरने के बाद जो निपटना है वो मरने के बाद निपटिएगा अल्लाह से। लेकिन जो दुनिया में हालात ख़राब हैं, आपके दुनियावी हालात जो ख़राब है, वो इसी वजह से ख़राब है कि अल्लाह उस माशरे से रहमत और बरकत को सलब कर लेता। रहमत और बरकत सलब हो जाती है, ये जानिएगा। ये चीज़ें आप मुतवज्जे रहिए कि अरे हम मरने के बाद देखेंगे, मरने के बाद तो निपटना ही है आपको, उसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो निपटना है वो है कि अल्लाह उस मुआशरे से रहमत और बरकत सलब कर लेता है, यानी दुनियावी जो परेशानी आपके आगे पीछे घूम रही है उसके ऊपर गौर फिक्र कर लेना कि क्यों घूम रही है। जो हालात बदतर है आपके, मुआशी हालात, समाजी हालात, इल्मी हालात, वो इसी बुनियाद पे हैं। ये आम सी बात है, उसके ऊपर आप तवज्जो नहीं करें। इसी वजह से यानी दो चीज़ें जब नहीं होगी माशरे में, एक तकवा और एक अच्छा अखलाक, तो उसका क्या है, एडवर्स है ये। आखिरत की बात तो अल्लाह ने ऐलान किया है कि जहन्नम में चला जाएगा, लेकिन दुनिया में जो उसको है कि माली मुश्किल होगी, अखलाकी मुश्किल होगी, समाजी मुश्किल होगी, और सब ये जानिए अच्छा अच्छा इसलिए नज़र आता है कि एक ज़ात है जो पर्दे गायब में वो आपकी सरपरस्ती कर रही है। सिर्फ उस वजह से, वरने आपकी हैसियत और वक़ात यह है कि जमाना आपको तबाह और बर्बाद कर दे, जमाना आपको ख़त्म कर दे। ये पढ़िए,
और अपना अपने रफ्तार और किरदार को देखिए, उसके बाद देखिए कि हमारे साथ क्या होना चाहिए सलूक, और फिर भी हम महफूज हैं। तो ये इसमें आपकी कला नहीं है, सब सोचते हम कलाकार हैं, वो पर्दे गए, मैं एक जात है वो बचाए हुए हैं। तो ये सूरत हाल है, इसके ऊपर आप मुतवज्जे हो जाइए, ताकि जो दुनियावी हालात हैं वो बेहतर हो जाए, आखिरत की बात आप बात में करिए। सिर्फ ये दो चीज़, एक है तकवा और एक है बेहतरीन अखलाक। आज बताइए, दो आदमी बैठे हैं, भरोसा है एक दूसरे के ऊपर, बता दें, यहाँ से 8 नंबर तक कोई नहीं जाएगा एक दूसरे के साथ, कहेंगे पता नहीं कब धोखा दे दे। ये सूरत हाल है। तो जब आप ये सूरत हाल है हमारे कौम में, तो वो कौम तबाह बर्बाद हो जाती है। इसलिए कम से कम इस अखलाक के दायरे को अपनी जबान, सच्चाई, अमानतदारी और हुस्न कुल पैदा करिए, ताकि आदमी एक दूसरे के ऊपर भरोसा कर सके। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल असर इन्नल इंसाना लफी खुसर इल्लल लदीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक्क व तवासौ बिस सब्र। سبحان اللہ و نعم الوکیل و نعم المولا و نعم النصیر لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لا الہ الا هو العلیم الکریم غافر الذنب وقابل التوب وهو الغفور الرحیم سبحان من صبر رحمت و غضب و وسط الیدین بالرحمہ سبحان من لم یکلف نفسا الا دونا وسعہ وعفان السيئات ولم يجاز بها سبحان من لا يزداد ولا محسن العباد على ما سن العباد الا كرم وجودا ولا كثره الذنوب الا عفوا وصفا نشهد ان لا اله الا هو لطوف للعباد بجوده ولواد المذنبين بهلم من شهد ان محمد النبي وحبيب وسيد المرسلين وشفيع المذنبين بعد رحمه للعالمين صلى الله عليه وعلى دائن الى سبيل الله بالحكمه والموعظه الحسنى قاده الامم واولياء النعم وماد من رحمه اوصيكم عباد الله بالتوبه عما سلف من ذنوبكم ولنابته عن الاوزار التي اسخلت ظهوركم فانه تعالى كريم بكم رؤوف عليكم يقبل اليسير ويعفو عن الكثير قال الله تعالى وقول الاقتوب الى الله توبه نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار وقال قل يا عباد الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم لا قد امركم الله في محكم كتاب الصلاه على النبي وحبيبه فقال تعليما لكم وتشريفا لصفيه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد صلى الله عليه واله وعلى امام المسلمين وقائد الغر المهجلين علي ابن امير المؤمنين علي ابن ابي طالب صلوات الله عليه واله وعلى سيدتي نساء العالمين وبذات خاتم النبيين سيدنا فاطمه بنت رسول الله صلوات الله عليه واله وعلى الحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه वाले इब्ने हुसैन मोहम्मद इब्ने अली जाफर इब्ने मोहम्मद मूसा इब्ने जाफर
आल इब्न मूसा मोहम्मद इब्न अली आल इब्न मोहम्मद वाल हसन इब्न अली अलैहि सलातु वस्सलाम اللهم صل على مولانا صاحب الزمان حجة ابن الحسن العسكري ما هي آثار البدية والطغيان عدم أمنية الشرك والنفاق خاصة فروع البغي والشقاق صلوات الله وسلامه عليه وعلى آبائه الكرام من تسلة الليالي والأيام اللهم أجل فرجا وسهل مخرجا وكل ناظر بنظرة منا إليه وجعلنا من المستشهدين بين يدي اما بعد فقد يا ايها الناس اوصيكم بتقوى الله وبنفسي حاضرین گرامی قدر دین مبین اسلام کا جو نظام ہے وہ معاشرتی ہے اور اتحاد کا ہے کہ مومنین ایک دوسرے کے ساتھ متصل اور منسلک رہیں اور یہ ایک ज़रूरी अमर है कि जिसके ऊपर ख़ास तौर से तवज्जो करने की ज़रूरत है कि हम मुत्तहिद और मुत्तसिल और मुनसलिक एक दूसरे से लहें। लेकिन मुआशरे में जो हालात हैं वो ऐसे नहीं हैं कि मुत्तहिद और मुत्तसिल और मुनसलिक। हर इंसान ये चाहता है कि हम अपनी इंडिविजुअल ज़िंदगी गुजारें। दीन मुबीन इस्लाम असलन इस नज़रियों को पसंद नहीं करता है, यानी इस नज़रिए को अगर पसंद करता तो ये नमाज जमात में आपको बुलाने की क्या ज़रूरत। तो इस चीज़ को आप गौर व फ़िक्र के साथ अपने जहन में रखें कि हत्तल इम्कान इंसान की कोशिश होनी चाहिए कि वह मुत्तसिल और मुत्तहिद और मुनसलिक रहें, कम से कम अपने ख़ानदान में। आज आप देखिए सूरत हाल ये है कि कोई किसी की बात ना सुन रहा है, ना कोई किसी की बात मान रहा है। सिर्फ क्यों? इस वजह से कि इंसान अपने नफ्स का गुलाम हो चुका है। जो सूरत हाल है, न घरेलू सूरत हाल है अच्छी है, न पड़ोस की सूरत हाल अच्छी, यानी जर्रा बराबर किसी के अंदर तवाज़ो नहीं है कि वो थोड़ा सा बुर्दबारी का मुजाहरा करें। और इद्दा ये है कि हम खुसूसी लोग हैं, ये जानिएगा कि जब तक ये इत्तेहाद और इत्तिसाल हमारे अंदर नहीं पाया जाएगा कोई फ़ायदा नहीं। ये सोचने की बात है कि अपने नफ्स को बाकी रखने के लिए, अपने नफसानी ख्वाहिशात के ऊपर पैरवी करने के लिए देखिए क्या क्या बोला करते हैं अपनी ज़बान से। तो ये सूरत हाल है, ऐसी सूरत में वो मुआशरा बेकार है कि जिसके अंदर ये चीज़ें पाई हैं। ये जानिएगा यह जो निज़ाम है यह दुनियावी निज़ाम को कायम करता है। अब सिफ़ीन में वहाँ नेज़े पे कुरान बुलंद हुआ था तो सब जमा हो गए थे, अभी कोई लेके ऐसे ही कुर्ता बाहर निकले तो सब पीछे पीछे अपने यहाँ भी दौड़ने लगेंगे, पता नहीं लगाएंगे। यह सूरत हाल है। अब खुद आप देखिए, अभी अपने मुआशरे में ऐसे हदीसें सुनाते हैं जैसे यही
हदीस के सबसे बड़े आलिम हैं, और जितना अपना फायदे की बात है उतनी हदीसें सुना देंगे कि यह लिखा है, यह लिखा है, यह लिखा, यह भी लिखा है कि तुम सबसे बड़े झूठे हो, झूठे की बात नहीं माननी चाहिए। तो इस चीज को जानिए कि जब तक हमारे अंदर ये तब्दीली नहीं पाई जाएगी तब तक कोई फायदा नहीं होगा। अब मैं बार बार कहता हूं कि मैंने पढ़ा तो इस नतीजे पे निकला कि जन्नत भी आदमी अकेले नहीं जाएगा, यह भी बिल जमात मामला है, और उसकी दलील भी हमने बयान की है कि लोग अकेले नहीं जा सकते हैं जन्नत भी। तो इस दुनिया में भी आप अपनी जिंदगी गुजारिए तो कम से कम लोगों के साथ मिलजुल के गुजारिए और एक दूसरे के साथ इत्तेहाद और इत्तेसाल रखिए। जब तक ये नहीं होगा तब तक आप जान जाइए वो मुआशरा तरक्की याफ्ता नहीं हो सकता। ये सबसे ज़रूरी काम है कि इंसान इस चीज़ के ऊपर गौर व फिक्र करे। आज जो सूरत हाल पूरी दुनिया में है, लोग मुसलमानों के दुश्मन हैं वो कम है, अपने वाले ज़्यादा हैं। यानी कोई एक इत्तेहाद का सिलसिला हमारे यहाँ कायम नहीं होता है। हर आदमी दो ईंट की अपनी मस्जिद बना के उसका सज्जादा नशीन बना हुआ है। हर आदमी ऐसे तो नाम कर नहीं सकते हैं, आप निकलिए बाहर ऐसे नाम नहीं होगा। सामाजिक कार्यकर्ता जिसको बोलते हैं, तो मजहब के कंधे पर सवारी करके अपना नाम पैदा करते हैं। सीधी सी बात है, आपको अगर ऐसे समाज में नाम पैदा करना है तो बड़ा सामाजिक कार्यकर्ता दौड़ना पड़ेगा, वक्त देना पड़ेगा, माल खर्च करना पड़ेगा, तो वह नाम होगा। उसके बाद दो चार आदमी पीछे भी लगेंगे कि कैसे बढ़ रहा इसका पैर, तो वहाँ डरते हैं तो वहाँ नहीं दौड़ पाते हैं। तो अब मजहबी को लगे हैं, मजहबी में नाम नमोद फलाना ढमाका, वो उठे तो कहने लगे हम मर्जे तकलीदे को नहीं मानते हैं, ताकि हमारा फ्लैश हो जाए कि हम मर्जियत के विरोध में बोलता है। मोदी के खिलाफ बोलो तो पता चले। सीधी सी बात है। तो यह सूरत हाल हमारे मुआशरे की है, यह बदतरीन मुआशरा जो बन रहा है, और साथ में ये इद्दा है कि हम इमाम के खुसूसी आहवान व अंसार में हो। कैसे हो सकता है, दोनों में तजाद पाया जाता है। तो इस चीज के ऊपर आपको गौर व फिक्र करना पड़ेगा कि हम किधर जा रहे हैं। जब तक हम अपने अंदर ये तब्दीली पैदा नहीं करेंगे तब तक कोई फायदा होने वाला नहीं है। वाखिरु दावाना अलहम्दु लिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप हजरात से इल्तिमास है पांच मरतबा में अजीब का वर्द करें। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले मोहम्मद इस कलील से इबादत को कबूल फरमा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले मोहम्मद हमारे गुनाह ने सगीरा और कबीरा को बख्श दे। हमारे वालदैन की मगफरत फरमा, हमारे मरहूमीन की मगफरत फरमा, के दर्जान में बुलंदी इनायत फरमा, हमारे मासूमीन में जगह इनायत फरमा, सुफर अहले बैत का मेहमान करा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद जो मुश्ताक है कि परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले जो परेशान हाल परेशानी रब फरमा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले जो मरीज उनके शफाए कामला जला इनायत फरमा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले जो औलाद हों उनको औलाद नरीना की नेमत इनायत फरमा। जालिमीन को नीस व नाबूद फरमा, खुसूसन अमरीका इसराइल दुश्मनान कुरान और दुश्मनान अजान को नीस व नाबूद फरमा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले परचम इस्लाम को सरबुलंद और परचम कुफर को सरनगू फरमा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले हाजरीन के दिली हजान सजा फरमा, तमाम मुश्किलात तरफ फरमा, के रिस्क में खैर बरकत इनायत फरमा, तमाम दुनियावी आसमानी बलाओं से महफूज फरमा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले मोहम्मद जो बच्चे बच्चियाँ काबिल इज्तिवाज हैं इस गैब उनका रिश्ता फराहम फरमा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले जो बच्चे बच्चियाँ इम्तिहान में शरीक हुए उनको नुमाया कामयाबी इनायत फरमा। परवरदिगार आलम बेहके मोहम्मद वाले मोहम्मद बेहतरीन दुआ है खून मुंतकिम हुसैनी इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हज़रत के आवान अनसार में शुमार फरमा, हज़रत कुम से राजी और खुशनूद फरमा। अल्लाहुम्म तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम समीद दुआ। माशाअल्लाह वला हौला वला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाह।